الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم آمنت بالله وصدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف رحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رسول رحمة مالك جنة شفيع أمة سراپا جود و سخاوت باعث خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ تعالی اس کی پیشانی پر لکھ دیتا ہے کہ یہ شخص نفاق یعنی منافقت اور جہنم سے آزاد ہے سبحان اللہ میرے عزیزوں اپنی زندگی میں کوشش کیا کریں کچھ وقت نکال کر جس طرح دیگر آپ کام کرتے ہیں کچھ وقت نکال کر صرف اور صرف اپنے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ امت کے والی ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ ہم سے محبت کرنے والے آقا کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھا کر خدا کی قسم اس کا فیضان اس کی برکتیں اس کی رحمتیں صرف اس جہان تک محدود نہیں بلکہ درود پاک کا فیضان آپ کو اس دنیا میں تو ملے گا ہی قبر میں بھی اس کا فیضان نصیب ہوگا اور آخرت میں حشر تک اس کا فیضان جائے گا اس لیے کچھ وقت آپ ضرور روزانہ جتنا آپ کو میسر ہو بہرحال درود و سلام پڑھنے کی اپنی عادت ضرور بنائیں آج جو نہایت محبت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کا پرنور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت تعظیم و ادب کے ساتھ اپنے رحمت والے آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ نویت سنۃ الاعتکاف حضرین محترم آج ہفتہ واری اس محفل میں خصوصیت کے ساتھ تذکرہ کرنا ہے ہمیں خلیفہ دوم غیظ المنافقین متمم الاربعین مراد رسول حضرت سیدنا عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت اور شہادت کا آج ان کا ذکر کرنا ہے اور ان کی بارگاہ سے فیضان ہمیں حاصل کرنا ہے خصوصی موضوع تو خلافت اور شہادت کا تذکرہ ہے کچھ باتیں بارگاہ فاروق اعظم میں منقبت کی بھی عرض کر دیتا ہوں تاکہ ہمیں پتا رہے کہ فاروق اعظم کی شخصیت کیسی ہے کتنی نرالی ہے یہ تو حقیقت بات یہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا علیہ السلام کے تمام صحابہ بلکہ حضور کی ساری امت
हत्ता कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम सब के सब हुजूर के मुरीद हैं। मुरीद कहते हैं इरादा करने वाले को, चाहने वाले को। जाहिर सी बात है कि सारी कायनात हमारे हुजूर को चाहती है। मुरीद का माने होता चाहने वाला। ठीक, जैसे पीर का मुरीद होता है, हम मुरीद हैं अपने शेख के, अपने मुर्शिद के। तो मतलब यह हुआ कि हम अपने शेख से मोहब्बत करते हैं, चाहते हैं। इस माना के लिहाज से अगर देखें तो जुमला अंबिया कराम तमाम फरिश्ते मलाइका और सारी उम्मत हुजूर से मोहब्बत करती है, सिवाय बदबख्तों की और काफिरों की, उनकी बात नहीं करता। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबा खुसूसियत के साथ सारे सहाबा मुरीद हैं। लेकिन जानते हो उन तमाम सहाबा में एक ऐसी हस्ती है, एक ऐसी हस्ती है जो हुजूर की मुराद है। मुराद कहते हैं जिसको चाहा जाए, मुरीद कहते हैं चाहने वाला, और मुराद किसे कहते हैं जिसको चाहा जाए। तो तमाम सहाबा हुजूर के मुरीद हैं, लेकिन एक हस्ती ऐसी है जमात सहाबा में जिनका नाम उमर बिन खत्ताब है, जिनका लकब फारूक आजम है। इनको इनको कहते हैं मुराद रसूल है। तमाम सहाबा चलकर हुजूर की बारगाह में आए, ईमान ले आए। फारूक आजम भी चलकर के ईमान लाए थे, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम ने इनको मांगा था रब से और ये कहा था दुआए मुस्तफा अल्लाहुम्मा अइज्ज इस्लाम बिउमरैन, बिउमर बिन खत्ताब औ उमर बिन हिशाम। ऐ अल्लाह दो उमर में से एक उमर को इस्लाम देकर के इज्जत अता फरमा। अबू जहल का नाम उमर बिन हिशाम था। हुजूर ने एक मरतबा अबू जहल कह दिया, लोग उसका नाम भूल गए, जाहिलों का बाप बन गया, समझ रहे, अबू जहल हो गया, कोई उसका नाम नहीं जानता। उमर नाम था उसका, उमर बिन हिशाम नाम था अबू जहल का, और फारूक आजम का नाम उमर बिन खत्ताब था। तो हजरत उमर फारूक आजम के हक में ये दुआ कबूल हुई और सरकार सलाम ने उमर को मांगा का, रब से मांगा था। तो इस मुनासबत से आपको मुराद रसूल कहा जाता है। मेरे अजीजों, हजरत उमर फारूक आजम की जो मनकबत है बेपनाह है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि हुजूर सलाम ने हजरत उमर को रब से मांगा था, मुराद रसूल है। और दूसरी बात यह है कि उमर फारूक आजम ये है कि खुद फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकरीबन 23 बातों में हमारी मुआफिकत फरमाई। किस तरह कि हजरत उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की राय के मुताबिक तकरीबन कुरान की 23 आयतें नाजिल हुई हैं, 23 आयतें। हाँ, ये बड़ी शान है। और बाज़ औक़ात तो जिन अल्फाज में हजरत उमर ने कलाम फरमाया है अल्लाह ने उन्हीं अल्फाज को आयत कुरानी बना दिया। कई मिसालें इसकी हैं, एक इसकी लंबी तफसील एक मौजू है। एक मिसाल आपको अर्ज कर देता हूँ। जैसे कि आप जाते हैं खाने काबा, तवाफ़े काबा करते हैं, उसके बाद हुक्म क्या है कि तवाफ़े काबा करने के बाद 2 रकात नमाज वाजिब तवाफ अदा करना है। और वो भी कहाँ अदा करना है, अगर मौका मिले तो ऐन कहाँ पर, वो जो मकामे इब्राहिम है वहां अदा करना है, उसको सामने रख करके फिर नमाज पढ़ना है। पहले जब हजरत उमर फारूक आजम गए थे हुजूर के साथ में और मकाम इब्राहिम तो लगा हुआ था, वहां रखा हुआ था पत्ता, तो आप ही की ये राय थी। हुजूर से कहा या रसूल अल्लाह काश ऐसा हो जाता कि मकाम इब्राहिम ये हमारे लिए मुसल्ला बन जाता, यहाँ पर नमाज पढ़ते हम, ये चूंकि बाइस बरकत है, अल्लाह के खलील के कदम लगे हैं, इस मुनासिबत से इसको अजमत हासिल है। तो बस ये आपकी राय क्या थी, अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमा दिया, इनकी राय के मुताबिक वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, लोगों अब मेरे उमर की ये राय है कि मकाम इब्राहीम मुसल्ला बन जाए, जाओ तुम्हारा रब हुक्म दे देता है, अब जब भी तवाफ करना तवाफ के बाद 2 रकात नमाज वाजिब तवाफ यही पर अदा करना, ये मकाम इब्राहीम पर इसको मुसल्ला बना दो।
इसी तरीके से तकरीबन 23 आयतें हजरत उमर के राय के मुताबिक नाजिल हुई है। मेरे अजीज फारूक आजम की शान बहुत, आज कैसे बदबख्त लोग हैं जिनके जरिया से अल्लाह ने इस्लाम को इतनी इज्जत दी, इतना उरूज दिया, जिनके जरिया से दुनिया के गोशे गोशे में इस्लाम फैला है। आज ये बदबख्त राफिजी शिया आज इन पर तान करते हैं, माज़ल्लाह इनको माज़ल्लाह मुसलमान तक नहीं समझते हैं। कैसे बदबख्ती छाई हुई है जो हुजूर सलाम के साथ हुजूर की सोहबत में सारी जिंदगी ईमान लाने के बाद गुजारती, हुजूर की खिदमत में, हुजूर की मदद और नुसरत में, हुजूर के दीन की मदद में हर लहजा साए की तरह हजरत सिद्दीक अकबर और फारूक आजम हाजिर रहा करते थे आका की खिदमत में। यारे आप हदीसों में पढ़ेंगे तो जहां भी हुजूर का नाम आएगा और हुजूर के साथ किसी का जिक्र आएगा तो कसरत के साथ अबू बकर और उमर का नाम आता है। आज और आज भी आप देखें हुजूर की बारगाह में कैसे मकबूल हुई, ईमान लाने के बाद सारी जिंदगी हुजूर की कुर्बत में, सोहबत में, हुजूर की खिदमत में रहे और इंतकाल के बाद भी कयामत तक हुजूर की कुर्बत में, कैसी शान है। आज दुनिया भर के मुसलमान तरसते हैं एक लम्हा, काश एक लम्हा मदीने मुनव्वरा में हाजिरी का शरफ मिल जाए। प्यारे तरसते हैं हम खुद तरसते हैं, तड़पते हैं, काश एक झलक मदीने पाक का दीदार नसीब हो जाए। ये वो जगह है, लेकिन वो कितनी खुश नसीब है जिनको हुजूर के कदमों में जगह मिली कयामत तक, और कयामत कायम होने के बाद वो जुदा नहीं होंगे। मेरे आका फरमाते हैं कयामत के दिन सबसे पहले मेरी कब्र खुलेगी और मैं शान के साथ अपनी कब्र से उठूंगा, मेरे दाहिने तरफ अबू बकर सिद्दीक होंगे और बाएं तरफ उमर फारूक आजम होंगे। ये दोनों हुजूर के वजीर हैं, वजीर समझ रहे। और महशर के दिन, महशर के मैदान में अपनी कब्र अनवर से उठने के बाद इस शान के साथ मेरे आका अपने दोनों वजीरों के साथ तशरीफ ले जाएंगे। सुभानअल्लाह। आज हम उस उमर फारूक आजम का जिक्र खैर करने जा रहे हैं। मैं बता रहा था कि लोगों की राफजियों की कैसी बदबख्ती है प्यारे, कैसी बदबख्ती है कि जो हस्ती सारी जिंदगी हुजूर की कुर्बत में, खिदमत में और इस्लाम को जो उरूज अल्लाह ने दिया है, जो तरक्की अल्लाह ने अता फरमाई है, वो फारूक आजम के जरिया से अल्लाह ने अता फरमाई है। आपको पता होगा कि मेरे आका अलैहिस्सलाम गज़वे खंदक के मौके पर जब वो खंदक खोद रहे थे तो एक चट्टान आई, खोदने में चट्टान आई तो अब सहाबे कराम से वो चट्टान टूट नहीं रही थी, तो सहाबा ने हुजूर से कहा या रसूलल्लाह बड़ी सख्त चट्टान है वो टूट नहीं रही है। मेरे आका तशरीफ ले गए और एक कुदाल मारी उस पर और वह चट्टान फट गई और उससे एक रोशनी पैदा हुई। तो हुजूर ने फरमाया पता है तुम्हें ये बशारत है कि ईरान फतह हो गया। फिर दूसरी बारी कहा कैसर फतह हो गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी जाहिरी हयात में उस वक्त की सुपर पावर जो हुकूमतें थी कैसर और किसरा, इन दोनों हुकूमतों की फतह की खुशखबरी सहाबा को सुनाई थी कि ये फतह होगा। और आपको ये भी मालूम होगा कि मेरे आका ने जब हिजरत किया तो हिजरत की रात सुराका बिन मालिक जो 100 ऊंटों का इनाम रखा था काफिरों ने, मोहम्मद अरबी को जो पकड़ कर लाएगा 100 ऊंट मिलेगी, इस लालच में सुराका घोड़ा दौड़ाता हुआ हुजूर को पा लिया, हुजूर को पा लिया। मेरे आका ने जमीन को हुक्म दिया या अर्द खुजी सुराका, आए जमीन सुराका को पकड़ ली तो जमीन व आसमान सब हुजूर के ताबे अख्तियार में, धस गया सुराका जो घोड़ा। अब बेचारा बेबस हो गया तो फिर मन्नत और समाजत करने लगा हुजूर छोड़ दे, मेरे आका ने अपनी शान रहमत से उसको छोड़ दिया। फिर आगे सब सरकार बढ़े तो फिर लालच पैदा हुई 1100 ऊंट चले जाएंगे, फिर हमला करने की कोशिश किया, घोड़ा दौड़ाया, फिर हुजूर ने कहा जमीन को पकड़ लिया, 3 मर्तबा हुआ, आखिरकार मेरे आका ने माफ कर दिया उसको। तो सुराका बिन मालिक से मेरे हुजूर ने फरमाया था सुराका तू 100 ऊंटों की लालच करता है, ये क्या है इसकी हैसियत, मैं तो तेरे हाथ में किसरा के कंगन देख रहा हूँ, किसरा के कंगन देख रहा हूं, ये गैब जानने वाले मुस्तफा की शान इल्मे गैब का हाल देखे
उस वक्त मुसलमानों का हाल क्या था पता है? जिस वक्त सरकार ये फरमा रहे हैं कि किसरा कहां सुपर पावर हुकूमत, इतनी मजबूत ताकत किसरा की हुकूमत, और उसका कंगन कितना कीमती है, दुनिया की बेशबहा जो है चीजों में से उसका शुमार होता था, ये उस वक्त मेरे सरकार फरमा रहे थे जबकि मुसलमानों के पास खाने पीने के सामान तक की गुंजाइश ना थी, जबकि मुसलमानों की तादाद इंतहाई कलील थी, तस्वुर भी नहीं था कि किसरा भी इस्लाम की सरहद में दाखिल होगा, किसरा पर भी इस्लाम का परचम लहराएगा, तस्वुर ना था। लेकिन तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात हो के रही, जो दिन जो सब को कह दिया दिन है तो रात हो के रही, ये वो जबान मुस्तफा है जिसकी जबान कुन की कुंजी कहे उसकी नाफिज हुकूमत पुदा को सलाम, ये जबान मुस्तफा है। बहरहाल वो जो आका ने फरमाया था कि सुराका तो किसरा के कंगन पहनेगा, ये किसरा का कंगन सुराका ने कब पहना? हुजूर की सारी जिंदगी गुजर गई, कंगन नसीब ना पहना। फारूक आजम का दौर खिलाफत 2.5 साल गुजर गया, कंगन ना मिला। फारूक आजम का दौर खिलाफत आया, उसके बाद जब दौर खिलाफत फारूक आजम का आया तो किसरा फतह हुआ और वहां से माल गनीमत आया, इतना माल गनीमत आया कि मुसलमान माला माल हो गए, चूंकि बहुत दौलतमंद वो मुल्क था। उसके बाद माल गनीमत इतना कसीर था कि मस्जिद नबी शरीफ के शहर में बिखेर दिया गया माल गनीमत, सोने चांदी हीरे जवाहरात सारी चीजें, माल दौलत जो कुछ भी था। अब फारूक आजम वो याद आया, हुजूर ने फरमाया था कि सुराका किसरा के कंगन पहनेगा, सारा माल गनीमत ढेर हो गया, सोने चांदी हीरे जवाहरात, हजरत उमर उसके अंदर हाथ डाल करके कुछ तलाश कर रहे थे, तो कहा अमीरुल मोमिनीन क्या ढूंढ रहे हैं? कहा हुजूर ने फरमाया था किसरा के कंगन सुराका को पहनाना है, वही ढूंढ रहा हूँ, कंगन कहाँ है? थोड़ी देर तलाश किया, कंगन मिला, कहा सुराका बिन मालिक इधर आओ, ये देखो मेरे मुस्तफा ने तुम्हें कब कहा था? हिजरत की रात कहा था, लो कंगन पहनो। लोगों ने कहा हुजूर ये तो सोना है, सोना मर्दों को पहनना हराम है। कहा हमारे लिए तुम्हारे लिए हराम है, लेकिन मुस्तफा ने जिसको कह दिया उसके लिए हराम नहीं है, हलाल है, पहना जाता। बता ये रहा था कि हुजूर ने जो पेशन गोइयां फरमाई थी, किसरा फतह होगा, ईरान फतह होगा, वो सारी पेशन गोइयां जो पूरी हुई और इस्लाम का गलबा हुआ, शान और शौकत इस्लाम को मिली, उरूज तरक्की मिला, वो सब कुछ फारूक आजम के दौर खिलाफत में हुआ। अल्लाह ने इतनी इज्जत दी, चूंकि दुआ थी हुजूर की, अल्लाहुम्मा इज्जिल इस्लाम, अल्लाह इस्लाम को गलबा अता फरमा, और यकीनन जो गलबा अता फरमाया दानी हजरत उमर फारूक आजम के दौरे खिलाफत में, मुअर्रखीन ने लिखा है तकरीबन 40 मुल्क, शहर नहीं मुल्क, फारूक आजम के दौरे खिलाफत में फतह हुए थे, कम अभी 36,000 शहर फारूक आजम के दौरे खिलाफत में फतह हुए थे, एक दो शहर की बात नहीं, 22 लाख मुरब्बा मील, यानी यूं समझ लें आप आधी दुनिया पर हुकूमत करके गए फारूक आजम, आधी दुनिया तक इस्लाम का परचम लहराने लगा था, ये फारूक आजम के दौरे खिलाफत की शान थी। मेरे अजीजों अब मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि हजरत फारूक आजम खलीफा कैसे मुंतखब हुए, उसके बाद इनकी शहादत की शान के साथ हुई, वो आप सुनिए। और हजरत से जितना उमर फारूक आजम आप मिजाज में सख्त थे, दीन के मामले में नरमी हरगिज बर्दाश्त नहीं करते, वो जब आप ईमान नहीं लाए थे जमाने जाहिलियत में थे तो भी आपके अंदर सख्ती थी, लेकिन ईमान लाने के बाद दीन के मामले में जर्रा बराबर किसी की रियायत नहीं करते थे, ये उनकी शान थी। और इनकी शान का अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि जब गजवे बदर वाकई हुआ तो 70 कुफार मारे गए बदर के मैदान में और 70 कैदी बनाकर लाए गए, पहली जंग इस्लाम की। अल्लाह ताला ने उस दिन को यौमुल फुरकान कहा, वो ऐसी जंग थी जो हक को बातिल के दरमियान फर्क पैदा करने वाली जंग थी। 70 कैदी लाए गए और वहां बांधे गए मदीने मुनव्वरा में। अब वो पहली मर्तबा ये इस्लाम के अंदर पहला पहरा वाक़िया पेश आया कि जंग हुई और कैदी आए,
सरकार ने सहाबा से मशवरा किया को हजरत अबू बकर सिद्दीक से बताओ इन कैदियों के साथ क्या सुलूक किया जाए, इन्हें रिहा कर दिया जाए या कत्ल कर दिया जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक बड़े नर्म तबीयत के मालिक थे, नर्म मिजाज थे, लेकिन दीन के मामले में वो भी नरमी नहीं करते थे, याद रखना। अल्लाह ताला ने हुजूर के सहाबा की सिफत ये बयान फरमाई है, अशिद्दाउ अलल कुफारी रहमाउ बैनहुम, ये सिफत है। हुजूर के सहाबा काफिरों पर सख्त हैं, दुश्मनों पर, जालिमों पर सख्त हैं, लेकिन आपस में नरम दिल है, बड़े रहीम हैं। हुजूर ने मशवरा किया कि अब बकर बताओ क्या किया जाए, तो सज्जदना सिद्दीक अकबर ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये जो कुफार हैं, मक्का के रहने वाले कैदी बनकर आए हैं, ये हैं तो हमारे खानदान के, हमारे घराने के, हमारे कबीले के, इन्होंने जुल्म किया है, या रसूल अल्लाह मेरी राय ये है कि इनसे फिदिया ले लिया जाए, इन्हें कुछ माल ले करके उसके बदले में इनको छोड़ दिया जाए। इसका फायदा ये मिलेगा कि माल इस्लाम को तरक्की देगी, काम आएगा मुसलमानों को, और क्या कहते हैं, इनको छोड़ देंगे तो हो सकता कभी अल्लाह तौफीक दे कि ईमान लाए, और अगर ये ईमान ना भी लाए, इनकी आने वाली नस्लें जरूर इस्लाम कबूल करेंगे, ये उनकी हिकमत, उनकी निगाह वहां तक जाती है। और उन्हीं कैदियों में हुजूर के चचा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब भी थे, वो भी कैदी थे, सगे चचा थे, हजरत अब्बास ईमान नहीं लाए थे, और वो जबरदस्ती काफिर उनको लेकर के आए थे मैदान बदर में, और गिरफ्तार हो गए, गिरफ्तार हो गए। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने और सिद्दीक अकबर से पूछा, उन्होंने ये राय दी, हजरत उमर से पूछा, उमर बताओ तुम्हारी क्या राय है, सुभान अल्लाह। हजरत उमर कहते, या रसूल अल्लाह, ये जो कुफार और मुशरिकीन है, इन्होंने मुसलमानों को सताने में कोई कसर बाकी ना रखी, आपको अज़ियत दी, इस्लाम को रोकना चाहा, मुसलमानों को बहुत मारा, सरकार ये एक भी जीने के लायक नहीं, इन सबको कत्ल कर दिया जाए, कत्ल की राय हजरत उमर फारूक आजम ने अपने मिजाज के मुताबिक दी। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम खुद रऊफ रहीम सरकार हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, शान है ना हुजूर की, अपने दुश्मनों को माफ कर दिया करते हैं। हुजूर ने अबू बकर सिद्दीक की राय को कबूल करते हुए कैदियों से फिदिया लिया और रिहा कर दिया, का फिदिया जमा करो और रिहाई हासिल करो। हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब हुजूर के चचा हुजूर के पास आए, कहने लगे, भतीजे तुम्हें पता हमारे पास माल नहीं है, फिदिया कहाँ से दूं, माजरत करने लगे कि फिदिया कहाँ से दूं, जो फिदिया नहीं देगा उसको रिहाई नहीं। तो मेरे आका की गैब दानी का हाल देखे हुजूर ने फरमाया कि चचा आप कहते हमारे पास माल नहीं है, बताओ वो जो माल आप जब मक्का से आ रहे थे जंग के लिए बदर में, तो हमारी चाची को देकर के आए थे कि ये माल संभाल के रखो, मैं आ गया खैर से तो ठीक है, वरना फला फला चीज में खर्च कर देना, वो माल कहाँ है। मेरे आका ने पूछा वो माल कहाँ है, अब उनको क्या खबर कि बैठे हैं चटाई पर मगर अर्श नशी है, उन्हें क्या पता। तो उन्होंने कहा कि भतीजे ये तो हमें पता था, हमारी बीबी को आपको कैसे पता, आपको कैसे पता, ये तो रात की तन्हाई में हमने चुपके से दिया था उनको, छुपा कर, किसी को पता भी नहीं, और आप मदीने में बैठ करके खबर रखते हैं, कैसे मालूम। कहा जिसने मुझे नबी बनाया है उसने मुझे बता भी दिया है, आपने ये मान बात देकर आए वो लेकर आओ। हजरत सज्जदना अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब वो समझ गए कि जो गैब की इतनी खबर रखता हो अल्लाह का सच्चा नबी हो सकता है, फौरन कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गए। मैं बता रहा था कि हजरत उमर ने क्या राय दिया था, हुजूर सबको कत्ल कर दिया जाए। अब सरकार ने किसकी राय को पसंद किया, सज्जदना सिद्दीक अकबर की राय को पसंद किया और कैदियों से फिदिया लेकर के रिहाई दे दी। अल्लाह ने उस मौके पर जबकि हुजूर की राय मुबारक भी यही थी कि इनको छोड़ दिया जाए, उस मौके पर कुरान अल्लाह ने नाज़िल फरमाया, दसवां पारा पढ़े और कुरान में क्या फरमाया, मा काना लिनबिय्यिन अन यकून लहु असरा हत्ता युत्क़िना फिल अर्द, का किसी नबी की शान नहीं कि अगर उसके उसके हाथ में कैदी हो तो वह रिहा करे फिदिया लेकर के, ये किसी नबी की शान नहीं बल्कि उसको उनको कत्ल कर दिया जाए,
उनको कत्ल कर दिया जाए। तुरीदुन आवत दुनिया, तुम दुनिया का सामान चाहते हो। वल्लाहु युरीदुल आखिरा, और अल्लाह तो आखिरत चाहता है। उस मौके पर अल्लाह ताला ने अपना कलाम जो नाजिल फरमाया कुरान, वो सज्जदना उमर फारूक आजम की राय के मुताबिक नाजिल फरमाया। उमर की राय बेहतर थी, इन काफिरों को कत्ल कर दिया जाता। हालांकि मेरे मुस्तफा की राय क्या थी, उन्हें छोड़ दिया जाए, लेकिन अल्लाह ने इस मौके पर हजरत उमर की राय की ताईद में कुरान की आयत नाज़िल फरमाई। ये उमर है, ये मैं उनकी बात कर रहा हूँ। ये बदबख्त राफिज़ी कैसे इनकी गुस्ताखियां करते हैं, कैसे इनकी खिलाफत का इनकार करते हैं, कैसे इनको जालिम ग़ासिब माज़ल्ला काफिर तक कह देते हैं, किस दीन से ताल्लुक रखते हैं। मेरे अजीजों, जिस शख्स ने भी शेखेन करीमैन का मकाम तो बहुत बुलंद फुकहा ने फरमाया है, सज्जदना सिद्दीक अकबर और उमर फारूक आजम इन दोनों बुजुर्गों की खिलाफत का इनकार करने वाला काफिर है, काफिर। और हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह ताला ने अपने वक्त के ताबई मुहद्दिस बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, सहाबा का जमाना पाया, फरमाते हैं जिसने अब बकर सिद्दीक और उमर फारूक आजम की खिलाफत का इनकार किया तो उसने इन दोनों बुजुर्गों को खताकार ठहराया। और सिर्फ इन्हें नहीं बल्कि इनके साथ साथ तमाम मुहाजिरीन और अंसार को भी खताकार और गुनाहगार ठहराया। उसने सारे सहाबा को गुनाहगार किया, चूंकि तमाम सहाबा ने इनकी खिलाफत पर बयात की थी, सबों ने इनकी खिलाफत को तस्दीम किया, और जिसने इनका इनकार किया तमाम सहाबे कराम को खताकार ठहराया। ये राफिजी वही करते हैं। अब मैं आपको बयान करने लगा हूं कि फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत कैसे कायम हुई, वो आप सुने। हजरत सय्यदना सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये तकरीबन जमादुल उखरा की 22 तारीख थी, सन 13 हिजरी, जब आपके विसाल का 2.5 साल मसनद खिलाफत पर जलवागर होने के बाद आखिरी वक्त आ गया आपकी विसाल मुबारका का। अब अभी तक आप खलीफत हुजूर सलाम के बाद पूरी दुनिया इस्लाम की खिलाफत आपकी सुपुर्द थी। आपने चाहा कि मैं अपने बाद किसी को खलीफा बनाकर जाऊं ताकि कोई फितना खड़ा ना हो। हजरत सय्यदना सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के विसाल का वक्त करीब आया तो अपने विसाल से पहले ही चंद सहाबे किराम को बुलाया। हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अशरे मुबशरा में से वो 10 सहाबा जिनको आका करीब ने दुनिया में जन्नत की बशारत दी थी, उनमें से उनको बुलाया। हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा कि अब्दुल रहमान, ये बताओ कि उमर के बारे में खिलाफत के लिए तुम्हारी क्या राय है, क्या कहते हैं उमर को खलीफा बनाए। हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ कहते हैं, हुजूर जो आपका ख्याल है उमर फारूक आजम आपके ख्याल से कहीं ज्यादा बेहतर है, खलीफा बनाने के लायक है। उन्होंने ये राय दी। हजरत उस्मान गनी को बुलाया, कहा उस्मान बताओ उमर के बारे में तुम्हारी क्या राय है खलीफा बनाने के ताल्लुक से। उन्होंने कहा, हुजूर आप बेहतर जानते हैं हमसे, हमसे ज्यादा उमर को आप जानते हैं, ज्यादा आपकी सोबत में रहे और आपके वजीर रहे, आपकी खिलाफत के दौर में हैं भी सरकार के वजीर हैं। तो फरमाया कि नहीं, कुछ तो बताओ। तो कहने लगे हजरत उस्मान गनी कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, उमर का हाल यह है उनका बातिन उनके जाहिर से अच्छा है, दीन के मामले में कभी भी दीन के मामले में सुस्ती गफरत नहीं करते। और इसी तरीके से उन्होंने राय पेश की। फिर हजरत सिद्दीक अकबर ने दीगर अंसार और महाजरीन से भी मशवरा लिया इस बारे में। तमाम अंसार और महाजरीन ने यह राय दिया कि अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक आजम आपके बाद तमाम सहाबा में सबसे अफजल है, सबसे अफजल है। और सारे सहाबा मुत्तफिक हुए कि आपके बाद उमर को खलीफा बनाया जाए, क्योंकि फारूक आजम वो हैं कि वो अल्लाह की रजा पर राजी रहते हैं, अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी करते हैं, जिससे अल्लाह खुश हो उससे ये खुश रहते हैं, जिससे अल्लाह नाराज हो उससे ये नाराज रहते हैं हर मामले में। क्योंकि सहाबा तो देखते थे कि फारूक आजम की सीरत क्या है, किरदार क्या है, हुजूर की कुर्बत में जमाना कैसे गुजरा, खलीफे अव्वल के जमाने में किस तरीके से आप थे, तमाम सहाबा की निगाहों के सामने था।
तो कहने लगे सहाबे कराम अंसार और महाजरीन कि आपके बाद जमाते सहाबा में सबसे अफजल उमर फारूक आजम। अब हजरत सिद्दीक अकबर ने फैसला कर लिया कि उमर को खलीफा बनाना है। एक शख्स आया आपके पास और कहने लगा मेरे मोमिनीन आपको पता है उमर फारूक आजम कितना सख्त मिजाज है, कितना सख्त मिजाज है। हुजूर की जाहिरी हयात में, हुजूर की जाहिरी हयात में अगर कोई जर्रा बराबर दीन के मामले में या हुजूर सलाम की बेअदबी के मामले में जर्रा बराबर कुछ लबकुशाई करे, कुछ हरकत करे, फारूक आजम तलवार निकाल लिया करते थे। और यही हाल सिद्दीक अकबर के दौरे खिलाफत में था, बर्दाश्त नहीं करते। और आप जानते हैं कि उमर की सख्त मिजाजी का हाल, फिर भी आप उनको खलीफा बनाने के लिए तैयार हैं, उन्हें खलीफा बना रहे। उसने इतराज किया, हजरत अबूबकर सिद्दीक ने कहा कि इतराज करने वाले, उसने कहा कि बताओ अगर आप खलीफा उमर को बना देंगे जैसे सख्त मिजाज आदमी को, फिर अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब देंगे। हजरत अबूबकर सिद्दीक ने कहा कि इतराज करने वाले जब रब्बुल आलमीन मुझसे पूछेगा कि अबूबकर तूने अपने बाद किसको खलीफा बनाया, मैं रब की बारगाह में जवाब दूंगा मौला मेरे तेरे तमाम बंदों में सबसे ज्यादा बेहतर अफजल जो शख्स था उसको तेरे बंदों का वाली बना करके आया हूँ, उसको खलीफा बना करके आया हूँ, तो मुझे खौफजदा मत कर, मुझे पता है कि उमर का मकाम क्या है, उमर का हाल क्या है। यकीनन तमाम अल्लाह के बंदों में उस वक्त तमाम जमात सहाबा में अगर कोई अफजल था खिलाफत का, कोई लायक था, उसका नाम उमर फारूक आजम। आपने सहाबा से राय भी ले ली और उसके बाद खिलाफत के लिए जब सहाबा इकराम मुतमईन हो गए, हजरत उस्मान गनी को बुलाया, उस्मान इधर आओ और वसीयत नामा लिखाया। ये वसीयत अबूबकर बिन काफा की तरफ से उमर फारूक उमर बिन खत्ताब के लिए, और लिखाया कि मैंने अपने हयात जाहिरी में उमर बिन खत्ताब को अपना खलीफा मुकर्रर किया, जो इस उम्मत में मेरे बाद सबसे अफजल है उसे खलीफा मुंतखब किया। आपने लिखा जाए और उसके बाद मुसलमानों को ये ताकीद की, मुसलमानों मैंने हुजूर के सहाबा में जो इस वक्त सबसे अफजल उसको तुम्हारा खलीफा बनाया, लिहाजा तुम इनकी इताअत करना, इनकी बात मानना, इनकी हुकूमत और खिलाफत को तस्लीम करना, इनका साथ देना उमूर खिलाफत के बारे में। ये सब कुछ लिखाने के बाद उस वसीयत नामा को मुहर से बंद कर दिया और उस्मान गनी के हवाले कर दिया। जब लोगों को पता चल गया सहाबे कराम को कि अबूबकर सिद्दीक ने हजरत उमर को खलीफा नामजद कर दिया, तो लोगों ने आपकी बयात कबूल कर ली, खुशी हो गए, सब राजी हो गए, और तमाम सहाबे कराम हत्ता की मौलाए काना शेरे खुदा भी हजरत उमर के हाथ पर बयात करके उनको अपना खलीफा तस्लीम कर लिया। उसके बाद हजरत अबूबकर सिद्दीक ने हजरत उमर को बुलाकर कुछ वसीयतें की, कुछ नसीहतें की कि देखो मोदे खिलाफत को किस तरह अंजाम देना है तुम्हें। और फिर उसके बाद वो चले गए तो आपने रब की बारगाह में हाथ उठा दिए, कहने लगे सिद्दीक अबदुल्लाह तआला, कहने लगे मौला तू जानता है मेरी नीयत उमर के खलीफा बनाने में क्या थी, क्या है, तुझे सब पता है। मैंने तेरे बंदों के साथ भलाई का इरादा किया, या अल्लाह मैं उमर को सबसे बेहतर जानता हूँ, तेरे महबूब के वजीर है, मैंने इनको उम्मत का खलीफा बना दिया, अगर ये अदल इंसाफ पर कायम रहेंगे और यकीनन अदल इंसाफ करेंगे तेरी बारगाह से उम्मीद है, या अल्लाह तूने खुलफाए राशिदीन में शामिल फरमा। हजरत सिद्दीक अकबर ने रो रो कर अल्लाह की बारगाह में दुआएं की। अब हजरत उमर को खलीफा बनाने की हिकमत जो उलमा ने बयान फरमाया है वो क्या थी, क्यों बनाया। मौला का अनाज शेर खुदा थे, दीगर अशरे बुशरा भी मौजूद थे साहब कराम, लेकिन उस वक्त जो सबसे मौजूद था खिलाफत के लिए ना, हजरत अबूबकर सिद्दीक सोहबत रसूल की बरकत से ये बात बखूबी जानते थे, बखूबी जानते थे कि मेरे बाद इस्लाम रोज बरोज तरक्की करता जाएगा, वो जानते थे, और इस्लामी परचम दूर दूर तक लहराएगा, बड़ी बड़ी हुकूमतें, बड़े बड़े ममालिक फतह होंगे, इस्लामी सरहदों के मातहत आएंगे,
हजरत उमर फारूक आजम हजरत अबू बकर सिद्दीक को ये मालूम था, तो अब जब बड़े बड़े ममालिक फतह होंगे, कसर किसरा फतह होंगे, तो कसरत के साथ मारे गरीमत आएगा। जो आज लोग गुर्बत में हैं, लोग खुशहाल होंगे, मालदार हो जाएंगे। जब लोगों के पास खुशहाली और मालदारी आती है तो लोग फिर दुनियादारी की तरफ मुतवज्जे होते हैं, दीनदारी कम हो जाती है। लिहाजा मुनासिब था कि ऐसे वक्त में ऐसे शख्स को खलीफा बनाया जाए जो दीन के मामले में सख्ती करने वाला हो, जरा से लचक ना करे, दीन के मामले में सख्ती करने वाला हो, ताकि लोगों की अच्छी तरीके से उनकी रहनुमाई कर सके और अपनी खिलाफत का हक अदा कर सके। इस वजह से और ये बात तमाम साहबा में ये खूबी सिर्फ सैयदना उमर फारूक आजम के अंदर मौजूद थी, उमर के अंदर मौजूद थी। वही वजह है आपका दौर खिलाफत 10 साल 6 महीना 4 दिन रहा हजरत उमर फारूक आजम का। इन 10 सालों में फितने नहीं उठे, फितने नहीं उठे, किसी की हिम्मत ही नहीं थी, किसी की मजाल नहीं थी कि कोई चू से चरा कर दे। जानते थे फारूक आजम एक चुटकी से उसको दबा करके रख देंगे, हिम्मत नहीं थी, खौफ ऐसा था, रोब ऐसा था, दबदबा, अरे कैसरो किसरा यार, इतनी सुपर पावर हुकूमत होने के बावजूद अपने महल में जब उमर बिन खत्ताब खलीफे दोम का नाम सुनते वो बादशाह तो नरस जाते थे, किसकी बात तुमने कर दिया। वो धाक अल्लाह ने बिठाई थी काफिरों के दिलों में, वो धाक वो रोब अल्लाह ने जमा दिया था काफिरों के दिलों में हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वो रोब था। यहाँ तक कि हजरत उमर फारूक आजम अपने दौरे खिलाफत में आपके पास कोई महल तो था नहीं, वही मस्जिद नबी शरीफ दारुल खिलाफत था, कैपिटल था पूरी दुनिया इस्लाम का। आप बाहर निकले, एक बाग की तरफ गए, एक दरख्त के नीचे थके मांदे थे, सिराना अपने हाथ को बना करके जमीन पर लेटे सोने लगे, तो दो लोग आए थे, कहां से, किसरा से, ईरान से आए थे, वो दो कासिद थे, वो मालूम करने के लिए आए थे कि उमर की हुकूमत ने पूरी दुनिया में कोहराम बपा कर दिया, जाकर देखो तो उमर जिंदगी कैसे गुजारता है, कोहराम मचा हुआ है हर तरफ, फुतूहात की फुतूहात होती जा रही है। वो दो कासिद ईरानी आए थे, तो यहाँ जब मदीना पहुंचे तो उन्होंने पूछा कि बताओ भाई तुम्हारा बादशाह कौन है, सहाबा से पूछने लगे बादशाह कौन है, किधर है। कहा भाई हमारे यहाँ कोई बादशाह नहीं होता। अच्छा तुम्हारे यहाँ बादशाह नहीं तो फिर कौन हुकूमत करता। कहा हमारे यहाँ खलीफा होता है। अच्छा खलीफा का महल कहाँ, आवाम से मिलना। कहा खलीफा का कोई महल नहीं होता। तेरी सादगी पे लाखों, तेरी आजजी पे लाखों, वो सलाम है आशिकाना मदनी मदीने वाले, ये सब हुजूर की तरबियत का नतीजा था ना। का महल नहीं होता हमारे यहाँ खलीफा का, फिर खलीफतुल मुस्लिमीन कहाँ है। कहा देखो उधर कहीं बाग में किसी काम से गए होंगे। बड़ा हैरान हुआ यार, हमारा बादशाह कितने दरवाजे में बंद रहता है, हमारा बादशाह कितने खादिम नौकर महल सारे चीजें करो फरशानो शौकत, और ये बंदा जिसने हमारे बादशाह के दिले में रोब डाल रखा हुआ है, ये इसका तो कोई ठिकाना नहीं है, न बादशाह है न महल है न कोई खादिम है न नौकर है न चपरासी है न गार्ड है, कुछ भी नहीं है, हैरत में था। अच्छा ढूंढते ढूंढते पूछते पूछते गया, देखा कि उमर फारूक आजम में दरख्त कीने चे जमीन पर लेटे हैं और अपने हाथ का सिराना बनाए या ईंट का सिराना बनाए बैठे खड़ा हो गया, और उसने ताज्जुब से कहा कि उमर तुमने इंसाफ किया है। क्या कहने लगा, तुमने लोगों के दरमियान इंसाफ किया है, अदल किया है, अदल कायम किया है, आज तुम चैन की नींद खुले आसमान में सो रहे हो। हमारा बादशाह जुल्म करता है, हजारों पहरे के बावजूद भी उसको नींद नरम बिस्तर पर भी नहीं आती। ये हजरत उमर की शान थी मेरे आजी। हजरत उमर जब खलीफा बन गए, अब लोगों में खौफ पैदा था कि हजरत उमर अभी तक उनकी सख्ती तो हर वक्त थी, तो लोगों में डर हुआ, एक दहशत पैदा हो गई कि अभी तक तो चलो अबू बकर सिद्दीक थे खलीफा या इनसे पहले हुजूर सलाम थे तो उम्र की इतनी नहीं चलती थी, अगर कभी सख्ती करते तो अबू बकर सिद्दीक रोक देते, सरकार रोक देते, अब तो ये खुद वाले बन गए, अब ये सख्ती करेंगे तो इनकी सख्ती हम कैसे झेलेंगे। लोग खौफज़दा थे, हत्ता कि जो लोग इधर उधर बाजारों में या क्या कहते हैं मैदान में बैठा करते थे, उन्होंने बैठना छोड़ दिया कि ऐसा ना उमर को बुरा लगे तो हमको उसको सजा दे, ये डर बैठ गया। खौफ तो था ही, एक रौब था। हालांकि हजरत उमर कभी किसी पर जुल्म नहीं करते थे मेरे अजीज, ये कुदरती तौर पर उनका रौब था, जलाल था, कभी जुल्मन नहीं, जलाल था।
हजरत उमर को पता चला कि लोग मेरे खलीफा बनने पर खौफ ज़दा हैं, आप मिंबर पर खड़े होंगे और खुतबा देने लगे, लोगों को समझाने लगे, अल्लाह ताला की हमद सना की, कहने लगे कि लोगों हमने सुना है कि लोग हमारे खिलाफत से खौफ ज़दा हैं और लोग सोचते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हम जुल्म करेंगे, हम सख्ती करें। याद रखना, अगर उमर सख्त था तो उमर की सख्ती और बढ़ गई है, लेकिन किसके लिए? जालिमों के लिए, फासिकों के लिए, शरीयत मुस्तफा को पामाल करने वालों के लिए। अगर किसी को जुल्म करता देखूं तो उसका रुखसार जमीन पर रखकर अपने पांव से रौंद दूंगा। जुल्म उमर बर्दाश्त नहीं करेगा। दीन के मामले में अगर कोई कोताही करेगा, दीन को मजाक उड़ाएगा, तो फिर याद रखना उमर और ज्यादा सख्त हो गया है। लेकिन दीन मुस्तफा पर चलने वालों के लिए उमर इतना ज्यादा नरम है कि तुम आपस में एक दूसरे के लिए इतना नरम दिल नहीं हो जितना उमर नरम है। हजरत उमर ने यह समझाया लोगों को। और पता है मेरे अजीजों, खुदा की कसम कहता हूँ, आप हजरत उमर के जो खिलाफत के अयाम है 10 साल, आप वो पढ़ करके देखे जरा, आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। हजरत उमर रात रात भर नहीं सोते थे, रात रात भर इतनी मेहनत किया मखलूक खुदा की खिदमत में। अलामानुन हाफिज, खलीफा बनने के बावजूद भी, खलीफा मतलब होता उस दौर का पूरी दुनिया इस्लाम का बादशाह आजम था, बादशाह आजम होना, खलीफा बनना, लेकिन जो उम्मत की खैर ख्वाही की, अपने पुश्त पर बोरियां लाद लाद कर रात की तारीकी में गरीबों के घर पहुंचाया करते थे। प्यारे हजरत उमर फारूक आजम के दौरे खिलाफत की खिदमत। अब आके बात खत्म करते हुए आपकी शहादत पढ़ दूं, फिर बात खत्म कर देता हूं। हजरत उमर फारूक आजम ने 10 बरस 6 माह 4 दिन खिलाफत किया और इस दुनिया को अदल इंसाफ से भर दिया, कसरत के साथ ममालिक मदाइन शहर फतुहात पे फतुहात हुई, अल्लाह ने बहुत इज्जत दी, बड़ी तरक्की दी। फारूक आजम का जब शहादत का वक्त आया तो ये ज़िलहिज्जा का महीना था, आप हज के लिए तशरीफ ले गए और हज में जा करके दुआ की कि मालिक, तकरीबन 63 बरस उम्र हो गई थी आपकी, 63 बरस दुआ की थी कि मालिक निज़ामे हुकूमत बहुत वसी हो गया, कसरत के साथ लोग मुसलमान हो गए, या अल्लाह लोग बहुत ज्यादा हो गए, कब्र इसके मैं कोताही करूँ, मैं लोगों को संभाल ना पाऊँ और मैं जुल्म का शिकार हूं, या अल्लाह तू मुझे अपने पास बुला ले। हजरत उमर क्या कहते हैं, मालिक कहीं ऐसा ना हो कि मैं दीन के मामले में मुझसे कुछ कोताही हो जाए, कसरत के साथ लोग हो गए, इस्लामी हुकूमत बहुत ज्यादा कायम हो गई, मैं संभाल ना सकूं, या अल्लाह इससे पहले तू मुझे मौत दे दे, अपने पास बुला ले। ये दुआ हज करके आए हजरत उमर फारूक आजम, उन्होंने ख्वाब देखा। एक हजरत उमर ने ख्वाब क्या देखा कि एक सुर्ख मुर्ग है, वो उनके नाक के दरमियान चंद ठोंगे मारता है, अपने चोंच मारता है। आप बेदार हुए तो इस ख्वाब की ताबीर मालूम किया, हजरत अस्मा बिन्त उमैस ख्वाब की ताबीर जानती थी, पूछा कि क्या ताबीर है, तो उन्होंने बताया कि अगर उमर का ख्वाब सच्चा है तो अब चंद दिन के मेहमान है, ये चले जाएंगे इस दुनिया से, वफात की हो जाएगी, शहादत। और मेरे आका ने अपनी ज़ाहिरी हयात ही में हजरत उमर की शहादत की बशारत दी थी। और हजरत उमर दुआएं कसरत के साथ किया करते थे, अल्लाहुम्मा रज़ुकनी शहादतन फी सबीलिक वजअल मौती फी बलद रसूलिक, ये दुआएं उमर है, अल्लाह तू मुझे अपनी राह में शहादत की मौत अता फरमा, लेकिन शहादत की मौत तेरे महबूब के शहर शहर मदीना में अता फरमाना। ये दुआ मदीना में मरने की दुआ किया करते थे, मदीना पाक में मरने की दुआ किया करते थे और शहादत की दुआ किया करते थे। आपकी दुआ कबूल भी हुई। उसके बाद 26 ज़िलहिज्जा की सुबह तुलु हुई, ये 23 हिजरी चल रहा था, आखिरी महीना 23 हिजरी का, 26 ज़िलहिज्जा हज करके आ गए थे आप। सुबह फजर की नमाज के लिए गए, नमाज फजर पढ़ाने के लिए गए, तो जैसे ही नमाज फजर के लिए आपने नियत बांधी, अल्लाह अकबर, सहाबा कराम को पढ़ाने लगे नमाज,
और आपकी आदतें करीबा ये थी कि जब आप नमाज के लिए खड़े होते तो कहते थे सफों को अकीमु सुफूफकुम, ऐ लोगों अपने सफे दुरुस्त कर लो, हत्ता कि कोई आगे पीछे होता तो आप उसको जा करके उसके पास जा करके सफों को दुरुस्त कराते, इतना अहतमाम करते थे। क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने हदीस पाक फरमाया मेरी उम्मत उस वक्त तक कामयाब रहेगी जब तक कि अपने सफों को सीधा रखेगी, और अगर सफों के दरमियान खला गैप जो कर देते ये नहीं आएगा तब तक मेरी उम्मत मुत्तहिद रहेगी, इनके दिल मिले के रहेंगे। बड़े एहतमाम हुजूर ने हदीस फरमाई और हजरत उमर एहतमाम किया करते थे। बहरहाल आप खड़े हुए तो पीछे से एक मजूसी गुलाम था, और ये कौन सा गुलाम था? हुजूर के एक सहाबी हजरत मुगैरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये कूफा में रहते थे। ये मुगैरा बिन शोबा का गुलाम था जिसका नाम अबू लूलू फिरोज नाम था। फिरोज ये फारसी जबान का लफ्ज है, ये नाम लोग रखते हैं मुसलमानों में राज हो गया, रखना नहीं चाहिए। ये कातिल उमर का नाम था, उमर के कातिल का नाम था फिरोज, तो फारसी लफ्ज है। मजूसी था, आग का पुजारी था। हजरत मुगैरा बिन शोबा का गुलाम था अबू लूलू फिरोज। तो हजरत मुगैरा बिन शोबा ने हजरत उमर को खत लिखा के अमीरुल मोमिनीन अगर आप कहें, चूंकि हजरत उमर की आदत करीमा ये थी कि अपने दौरे खिलाफत में किसी भी गैर मुस्लिम को मदीना में बसाते ही नहीं थे, मदीने में किसी गैर मुस्लिम को रखना पसंद नहीं करते थे। उनके दौरे खिलाफत में सारा मदीना गैर मुस्लिमों से काफिरों से पाक था, कोई नहीं था। तो हजरत मुगैरा बिन शोबा ने खत लिखा कि अमीरुल मोमिनीन अगर आप कहें तो हमारे पास एक गुलाम है जो हमारा गुलाम है और ये बहुत अच्छा कारीगर है, काफी हुनर जानता है, बहुत सारे औजार बना लेता है, बहुत माहिर है, अगर आप कहें तो मैं इसको मदीना भेज दूं आपके पास, ये मदीना पहुंचेगा तो जानकार ज्यादा है तो मदीना के लोगों को हुनर सिखाएगा, कारीगरी बताएगा, औजार बनाना सिखाएगा, इस तरह मुसलमानों को तरक्की होगी, इस्लाम को तरक्की होगी, एक अच्छा काम हो जाएगा। तो हजरत उमर के पास खत पहुंचा तो आपने फरमाया कि ठीक है, अगर इस तरीके से है वो कारीगर है और मुसलमानों को फायदा होता तो ठीक है, उसको भेज दो, उसको भेज दो, मुसलमानों को तरक्की मिलेगी। इस मुनासिबत से हजरत उमर ने उसको बुला लिया। अब जब यहाँ आया ना तो वो अपने दीन में बड़ा सख्त था और मुसलमानों से बहुत हसद रखता था, बहुत जलता था। मदीना की गलियों में घूमता, मदीना मुनव्वरा में के मदीना के छोटे छोटे बच्चों को देखता तो दिल में चलता था यार ये बच्चे कितने खूबसूरत हैं, कितने जहीन हैं, उनके सर पर शफकत का हाथ रखता, दिल दिल में कुटता था कि मुसलमानों के बच्चे इतने जहीन इतने खूबसूरत हैं। हजरत उमर ने उसको काम पे लगा दिया कि तुम फला फला आदमी को जो है ना जाकर हुनर सिखाओ, कारीगरी सिखाओ, काम बताओ। एक दिन वो करने लगा, एक दिन वो आया हजरत उमर के पास अपने आका की शिकायत लेकर मुगैरा बिन शोबा की, कहने लगा कि मेरे मोमिन ये बताएं कि हमारा जो आका है वो हमसे टैक्स लेता है, यानी जो हम कमाते हैं तो कुछ पैसे वो लेता है। आपने पूछा तुम कितना कितना कमा लेते हो तो बताया कितना कितना कमा लेते हैं, ज्यादा कमाता था वो, कारीगर अच्छा था। फिर पूछा कि तुम्हारा आका कितना लेता है तो कहा 4 दिरहम लेता माहवारी। तो कहा यार 4 दिरहम इतना कमाते हो, अगर 4 दिरहम तुम्हारा आका लेता है तो तुम्हारा मालिक है तो ये ज्यादा नहीं है, कोई जुर्म नहीं है, ले सकता है। आपने ये जवाब दिया, उस वक्त से ये गुस्से में भर गया, हजरत उमर से बुग्ज और हसद और दुश्मनी रखने लगा कि इन्होंने हमारे साथ इंसाफ ना किया, गुस्सा करने लगा। एक दिन हजरत उमर ने उसको बुलाया कि ये बताओ कि तुम चक्की बना लेते हो तो क्या मेरे लिए चक्की बना दोगे? तो उसने क्या जवाब दिया, कहने लगा कि हाँ अमीरुल मोमिनीन, हम आपके लिए ऐसी चक्की बनाएंगे कि दुनिया हमेशा याद रखेगी, ऐसी चक्की बनाएंगे। वो चला गया। हजरत उमर ने अपने साथियों से फरमाया देखो इसने क्या कहा, इस गुलाम ने मुझे कत्ल की धमकी दी है कि मुझे कत्ल करेगा। आप जान गए अपनी फिरासत से, अमीरुल मोमिनीन थे, खलीफतुल मुस्लिमीन थे, सख्त थे दीन के मामले में, अगर चाहते उसको बुलाकर उसी वक्त सजा देते, लेकिन आप अपने नफ्स की खातिर कभी किसी को सजा नहीं दिया करते थे। कत्ल की धमकी दे गया, समझ भी गए कि ना आपने उसको कुछ नहीं कहा, जाने दिया, और दीन का मामला होता तो आप उसको छोड़ते नहीं, याद रखना। तो ये वो लोग हैं जो सारा काम अल्लाह की खातिर करते हैं, आपने कुछ नहीं कहा, वो चला गया। उसके बाद वही 26 ज़िलहिज्जा की तारीख आ गई, सुबह फजर की नमाज, उसने क्या किया, बुग्ज़ हसद में भर गया और वो
सोचने लगा किसी तरह उमर को कत्ल कर देंगे। उसने दो धारी खंजर बनाया और उस खंजर को जहर में खूब बुझाया, खूब जहर पिलाया। सोचा कि अगर वार करेंगे वार मजबूत नहीं जाएगा, अगर ये लग भी गया ना तो जहर अपना काम तमाम कर देगा। कत्ल करना चाहता था। जब 26 ज़िलहिज्जा की तारीख आई तो फजर की नमाज के लिए जैसे हजरत उमर ने अल्लाह अकबर कहा, पीछे से उस बदबख्त ने कंधे पर, सर में, बाजू पर हमला किया। हमला किया तो हमला इतना शदीद था, हजरत उमर गिर गए। जब भागने लगा तो सहाबा कराम जो सब बनाकर खड़े थे उसको पकड़ लिया, दौड़ाने लगे, लेकिन वो इतना शातिर था उसने कई लोगों को जख्मी किया, तकरीबन 14 लोगों को जख्मी किया। जो करीब जाता उसको मार देता। 6 लोग तो शहीद हो गए उसके जख्म लगाने की वजह से। एक शख्स बड़ा होशियार था, उसने कपड़ा उठाया उसके मुंह पर डाल दिया, सर पर। जब कपड़ा डाल दिया तो उसको कुछ नजर नहीं आता, गिर पड़ा और फिर उसको पकड़ लिया। जब उसने देखा कब तुम्हें पकड़ा गया तो अपने खंजर से खुद ही अपने आप को मार लिया, खुदकुशी कर लिया। इस तरह वो तो वासरे जहन्नम हो गया। अब हजरत उमर को इतना शदीद जख्म लगा था, आपको जब घर लाया गया तो आपके जख्मों से खून बह रहा था, आपको बार बार घसी तारी होती, बेहोश हो जाते। जब घर लाया गया आपको होश आया, आपने पहला लफ्ज पूछा, बताओ लोगों फजर की नमाज के लिए खड़े थे क्या तुमने फजर पढ़ी? नमाज की मोहब्बत को पढ़ी तो कहा हाँ। हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ ने फजर की नमाज दो छोटी छोटी सूरतों से सहाबा को पढ़ा दिया। उसके बाद 26 ज़िलहिज्जा को ये लगा जख्म, 3 दिन आप रहे, 3 दिन बाहयात रहे और इसी तरह जख्मों की हालत में हर नमाज पाबंदी के साथ पढ़ते थे। जब नमाज का वक्त हो जाता तो किसी ने कहा अमीर मोमिनीन नमाज का वक्त हो गया, फरमा ला इस्लाम लिमन ला सलात ला। फरमाते कि जिसकी जिंदगी में नमाज नहीं है वो मुसलमानी कहां है, उसके पास इस्लाम नहीं है। नमाज पहली चीज है, नमाज। इन जख्मों के बावजूद भी, शिद्दत के दर्द के बावजूद भी हर नमाज फारूक आजम ने वक्त पर अदा फरमाया और लोगों को नसीहत की। उसके बाद एक मुहर्रम शरीफ का चांद तुलू होता है, एक मुहर्रम 3 दिन तक इसी जख्म की हालत में रहे। एक मुहर्रम को आप शहादत का जाम नोश फरमा गए, यानी इब्तिदा शहादत की 26 ज़िलहिज्जा से हुई लेकिन आपकी वफात जो है ना एक मुहर्रम को ही, तो गोया कि आपकी वफात की जो असल तारीख है वो एक मुहर्रम सन 24 ज़िलहिज्जा है। आप इस दुनिया से चले गए। जाने से पहले आपकी शहादत वाकई होने से पहले आपने अपने बेटे को बुलाया और फरमाने लगे कि मेरे बेटे मुझ पर कुछ कर्ज है, 80 दिरहम आपके जिम्मे कर्ज था। 80 दिरहम बताओ, पूरी दुनिया इस्लाम के बादशाह थे, खलीफतुल मुस्लिमीन थे, लेकिन फिर भी आपके जिम्मे पर कर्ज था। कैसी सादा जिंदगी गुजारी। कहा मेरे बेटे कहीं ऐसा ना हो कि मैं कब्र में अपने कर्ज के बोझ तले दब जाऊं, ऐसा करना कि मेरा कर्ज मेरे खानदान वालों से लेकर के अदा कर देना। अगर ये ना दे तो फिर बने कबीला वालों से कहना, मेरे दोस्तों से कहना वो मेरा कर्ज अदा करे। अगर वो भी ना दे तो फिर मौला अली से कहना, मौला अली किसी तरह मेरा कर्ज जरूर अदा कर देंगे। ये वसीयत की आपने। और फिर आखिरी जो वसीयत की, अपने बेटे को भेजा, कहा जाओ जी चाहता है मौत का वक्त आ गया है, जिस तरह सारी जिंदगी अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की सोहबत और खिदमत में रहा, मरने के बाद भी उन्हीं के कदमों में उन्हीं के पैरों में रहना चाहता। एक जगह बाकी थी, सरकार तशरीफ फरमाते जहां गुंबद खजरा है उनके पहलू में हजरत अबू बकर सिद्दीक, एक जगह बाकी थी। सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन के पास आपका बेटा गया, का उम्मुल मोमिनीन अमीरुल मोमिनीन हुजूर की पहलू में दफन होना चाहते हैं, आप इजाजत दें। उन्होंने कहा कि ये जगह मैंने तो अपने लिए रखी थी, मैं यहाँ जाऊंगी, लेकिन उमर ने दीन का बड़ा काम किया है, मैं उमर से राजी हूँ, लिहाजा मैं अपनी जात पर उमर को तरजीह देती हूँ और इजाजत देती हूँ कि जाओ मेरे महबूब के पहलू में उमर फारूक आजम को दफन कर दो। फिर उसके बाद आपका विसाल हुआ तो हुजूर के पहलू में आपको दफन किया गया और आज तक वहीं और कयामत तक वहीं। ये शहादत का वाकया था मेरे अजीज, वक्त भी पूरा हो गया है, अपनी बात खत्म करता हूँ। हजरत उमर फारूक आजम वो शान है, अल्लाह हमें इनके फैजान से माला मार फरमाए और इनकी तमाम सहाबा इकराम की हुजूर के